हेलीकॉप्टर। इसके लिए हमारे को ये पीसेस चाहिए होंगे, 2 4x2 प्लेट्स ग्रे कलर की, 2 4x1 ग्रे कलर की प्लेट्स, एक 2x2 ब्रेक इन ग्रीन कलर, 2 inverted roof tiles 2x2, 4 1x3 plates light brown, 2 1x3 roof tiles green color, 1 cross fan like this in black color, 2 small round plates 1x1, 1 4 knob corner piece black color, 1 2x2 brick with knob, 3 1x2 flat tiles yellow color, 1 8x2 plate dark green color, 4 1x4 plates red color, 2 1x2 roof tiles light brown, 2 2x2 roof tiles glass color, 1 1x2 brick transparent yellow color. So let's begin. सबसे पहले हमारे को एक ग्रे कलर की प्लेट चाहिए, फिर ये वाला पीस ग्रीन कलर, इसको इधर लगाना है, फिर इन्वर्टेड रूफ टाइल्स इधर दोनों तरफ, फिर ये 4 एक ट्रांसपेरेंट रूफ टाइल, इसको इधर लगाना है, फिर एक सिंगल वाला ब्रेक, वापस ऊपर एक और इधर ऊपर, ये इधर ऐसे, फिर इसको ऐसे ऊपर की तरफ में इसको चाहिए, और फिर इधर ये इतना बन गया, फिर ये इधर इतना बन गया, फिर इधर 3x1 ग्रीन कलर के रूफ टाइल्स, फिर इसके पंख तैयार करने हैं, ये बन गए हमारे पंख, ऊपर लगा रखे हैं। हेलीकॉप्टर में आपने देखा होगा इसके नीचे एक स्टैंड होता है, स्टैंड बनाना है, इसके नीचे ग्रे कलर की स्ट्रिप्स चाहिए, फिर इसको इधर नीचे लगा देना, ये बन गया हमारा हेलीकॉप्टर। अगर हेलीकॉप्टर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, और अगर मेरा दोस्त बनना चाहते हो तो सब्सक्राइब करना। बाय गाइस।